जी सेहत के नुस्खे और बीमारियों के इलाज जाने के लिए डॉक्टर आरिफ एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सर्दी खांसी के लिए होम्योपैथिक दवाइयाँ कितनी फ़ायदेमंद है। इस चीज़ के बारे में बहती नाक, गले में खराश और सिर दर्द, ये कुछ आम निशानियाँ हैं सर्दी और खांसी की। सर्दी और खांसी जैसे आम रोग को किसी भी व्यक्ति का जीवन कुछ दिनों के लिए बदल कर रख देता है। हालांकि इसके इलाज के कई तरीके मौजूद हैं। सदियों से इस समस्या की निजात पाने के लिए घरेलू नुस्खों का इस्तेमाल होता है, लेकिन इस समस्या के इलाज में होम्योपैथिक दवाई एक बेहतरीन ऑप्शन साबित हो सकता है। आज के इस वीडियो में हम सर्दी जुकाम और खांसी में इस्तेमाल होने वाली होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के बारे में बताने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बाजू में लगे बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। सबसे पहले वीडियो में हम जानते हैं कि होम्योपैथिक ट्रीटमेंट को सर्दी खांसी के लिए कितना इफेक्टिव माना जाता है। सर्दी खांसी के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन में पहले हम होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के इफेक्ट के बारे में जान लेते हैं। होम्योपैथिक ट्रीटमेंट केवल सर्दी खांसी के ही नहीं बल्कि बहुत सारी हेल्थ कंडीशन में असरदार होती है। होम्योपैथिक ट्रीटमेंट में सर्दी और खांसी के इलाज के लिए नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए छोटों से लेकर बड़े हर उम्र के लोगों के लिए सुरक्षित है। ये दवाएं सबसे पहले किसी भी बीमारी के कारण और इलाज करने के लिए बेसिक कॉज पर इफेक्ट काम करती है ताकि मरीज़ को नेचुरल तरीके से ठीक किया जा सके। वहीं सर्दी खांसी के एक्यूट और क्रॉनिक दोनों तरीके के मामले में बेहतरीन रिजल्ट देती है। होम्योपैथिक पिछले कुछ सालों से तेज़ी से डेवलप होने वाला मेडिसिनल सिस्टम है। इसका इस्तेमाल पूरी दुनिया में किया जा रहा है। कई ऐसे देश हैं जिसमें इसका प्रयोग हर घर में होता है। अगर आप सर्दी खांसी से परेशान हैं तो जानते हैं इसमें इस्तेमाल होने वाली होम्योपैथिक दवाइयों के बारे में। सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन जो सर्दी खांसी में इस्तेमाल होती है वो है एर्सेनिक एल्बम। सर्दी खांसी के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन में सबसे पहली दवा आती है एर्सेनिक एल्बम। इस बात में कोई शक नहीं है कि सर्दी जुकाम और खांसी एक आम बीमारी माना जाता है, लेकिन इसमें होने वाली परेशानियां किसी की भी हालत ख़राब कर सकती है। अगर किसी शख्स को लगातार सर्दी, गले में खराश और छाती में प्रॉब्लम है, इसके साथ साथ वो जलन, कमज़ोरी, बेचैनी और एंजाइटी भी महसूस कर रहा है, तो उसे एर्सेनिक एल्बम देनी चाहिए। अगर उसे ठंडी जगहों पर ज़्यादा छींके आने के साथ साथ नाक बंद हुई जैसी भी महसूस होती है तो इस कंडीशन में मरीज़ को एर्सेनिक एल्बम काफ़ी सुकून दे सकती है। ये नहीं, बहुत अधिक खांसी जिसमें मरीज़ को सांस लेने की समस्या होती है उसमें भी एर्सेनिक बहुत फ़ायदेमंद साबित होती है। कई बार इस बीमारी में नाक के बहने के कारण मरीज़ को नॉस्ट्रिल्स और अपर लिप की प्रॉब्लम होना शुरू हो जाती है। ये मरीज़ बहुत ठंडा महसूस करता है और मरीज़ का मुंह बार बार सूखता है, तो इस कंडीशन में एर्सेनिक नाम की होम्योपैथिक दवाई दी जा सकती है। दूसरी होम्योपैथिक दवा जो सर्दी खांसी के लिए इस्तेमाल होती है वो है बेलाडोना। बेलाडोना नाम की ये होम्योपैथिक दवा सर्दी जुकाम होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा बुखार और उसमें बहुत ज़्यादा पसीना आने की कंडीशन में बहुत फ़ायदा पहुँचाती है। इसके साथ ही जब सर्दी जुकाम में नाक बंद हो जाती है, सिर दर्द होता है, तो उसका छुटकारा पाने के लिए आप ये दवा इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दवा मरीज़ में पाए जाने वाले फ्लू के सिम्टम्स को दूर करने में इस्तेमाल की जाती है। टॉन्सिल्स का बढ़ना, बहुत ज़्यादा सिर दर्द होना और गले में खराश के मामले में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तीसरी होम्योपैथिक दवा जो सर्दी खांसी में काम आती है वो यूफ्रेशिया। अगर मरीज़ को आँखों का लाल होना, आँखों में से पानी आना, लगातार खांसी, पूरे जिस्म में दर्द ऐसे लक्षण हैं और साथ में सर्दी जुकाम बदतर बन गया है तो इसमें मरीज़ को गले में बलगम जाम जाता है। ये सभी लक्षण रात में ज़्यादा वर्स्ट हो जाते हैं। साथ ही साथ बच्चों को भी ये दवा सर्दी जुकाम की कंडीशन में दी जाती है। यूफ्रेशिया में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है जो आँखों की काफ़ी समस्याओं को दूर करती है। फोर्थ होम्योपैथिक मेडिसिन जो सर्दी जुकाम में काम आती है वो है नाइट्रम मोरेटिकम। अगर मरीज़ को सर्दी जुकाम के कारण नाक से सफ़ेद रंग का डिस्चार्ज हो रहा है, साथ में उसे सिर दर्द है, उसे टेस्ट और स्मेल का पता नहीं चल रहा है,
तो उसे सर्दी खांसी के लिए यह होम्योपैथिक मेडिसिन दी जा सकती है। इस कंडीशन में उसके होंठ फटे हुए होते हैं और उन पर कोल्ड सोर आ जाते हैं। इस दवा को सर्दी खांसी के लिए एक बेहतरीन ऑप्शन माना जाता है। दोस्तों, कालोबैक्टीरियम काली बिच नाम की भी एक होम्योपैथिक दवा होती है। इस दवा का इस्तेमाल सर्दी और नेजल डिस्चार्ज के बाद के स्टेप्स में किया जाता है। कालोबैक्टीरियम सर्दी जुकाम के दूसरे लक्षण जैसे कि नाक का बंद होना, पलकों में सूजन आना, नाक से चिपचिपा डिस्चार्ज आना, इसके छुटकारा दिलाने में बहुत फ़ायदेमंद साबित होती है। दोस्तों, और एक होम्योपैथिक मेडिसिन होती है एकोनाइट। एकोनाइट ये सर्दी खांसी के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन की कंडीशन में सबसे फर्स्ट एंड प्राइमोस्ट लेने की सलाह दी जाती है। अगर मरीज़ को सर्दी है और खांसी के शुरुआती स्टेप्स में है, अभी जब सर्दी खांसी शुरू हुई है, तो उसे ये दी जाती है। जब मरीज़ को ठंडे या गर्म मौसम के संपर्क में आते ही प्रॉब्लम चालू हो जाए और साथ में बुखार हो, मरीज़ को बेचैनी हो, तो उसे एकोनाइट आप इस्तेमाल कर सकते हैं। वहीं और एक होम्योपैथिक मेडिसिन आती है जो प्याज से बनती है, उसे एलियम सेपा कहा जाता है। एलियम सेपा को तब प्रभावी माना जाता है जब मरीज़ को सर्दी जुकाम के कारण आँखों में जलन होती है, लेकिन नाक से लगातार डिस्चार्ज होते रहता है। ये दवा सर्दी खांसी जैसे लक्षण और इसके साथ साथ दूसरे सर दर्द के इलाज में भी काम आती है। वहीं और एक होम्योपैथिक मेडिसिन है फास्फोरस। अगर किसी शख्स को सर्दी जुकाम का इफ़ेक्ट छाती पर पड़ गया है, उसको इस कंडीशन के लिए फास्फोरस यूज़ की जाती है। कई बार सर्दी जुकाम ऐसा भी होता है कि एक नॉस्ट्रल्स बंद होती है तो दूसरी खुलती है, दूसरी बंद होती है तो पहली खुलती है। इसके साथ साथ गले में बैठना, नाक में से ब्लीडिंग का होना, साथ में सर्दी खांसी होना, इस कंडीशन में फास्फोरस नाम की होम्योपैथिक मेडिसिन इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। ये सभी मेडिसिन काफ़ी इफ़ेक्टिवली एक लंबे वक्फे तक सर्दी खांसी के इलाज के लिए इस्तेमाल की जा रही है। वहीं और एक होम्योपैथिक मेडिसिन होती है जिसे सल्फ़र कहा जाता है। सल्फ़र नाम की रेमेडी मरीज़ में सर्दी खांसी के दौरान होने वाली बर्निंग और परेशानी के साथ खांसी, ऐसी खांसी जो रात को बहुत ज़्यादा सताए, उसके इस्तेमाल में की जाती है। इसके साथ ही सल्फ़र के मरीज़ को सोते हुए अगर सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, कि खांसी एक हफ्ते या उससे भी ज़्यादा समय से हो और लगातार बढ़ रही है, उसमें किसी भी दवाई लेने पर सुधार नहीं आ रहा है, तो इस कंडीशन में आप सल्फ़र का इस्तेमाल कर सकते हैं। सल्फ़र के पेशेंट को आँखों में जलन, आँखों का लाल होना और उसमें मवाद भरना जैसी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि सर्दी खांसी की होम्योपैथिक मेडिसिन का डोज कितना होना चाहिए। आपको सर्दी खांसी के लिए जो होम्योपैथिक मेडिसिन यूज़ करनी है, इसके डोज के बारे में आपको हर मेडिसिन 200 पोटेंसी में लानी है। 200 पोटेंसी की कोई भी मेडिसिन आपको 2 बूंद सुबह, दोपहर, शाम, दिन में से 3 वक्त आधे कप पानी में डालकर डायरेक्ट पी लेनी है। इस दवा का इस्तेमाल आप 15 दिन तक, 1 हफ्ते तक करके देखिए। अगर आपको अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं तो आप अपने नज़दीकी होम्योपैथिक डॉक्टर से आगे के ट्रीटमेंट के लिए या मुझसे ऑनलाइन कंसल्टेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों, सर्दी खांसी के ये वीडियो और इस पर इस्तेमाल होने वाली होम्योपैथिक दवाई आपके लिए कितनी फ़ायदेमंद है, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। वीडियो को अंत तक देखते रहने के लिए धन्यवाद।